क्या आप यकीन करेंगे दोस्तों मुझ पर अगर मैं आपसे कहूं दुनिया में ऐसे पेड़ होते हैं जो चल सकते हैं। मजाक नहीं कर रहा, एक स्पेशल तरीके का पाम ट्री है जो लैटिन अमेरिका में पाया जाता है। यह हर दिन 2 से 3 सेंटीमीटर चल सकता है, यानी साल के करीब 20 मीटर चल सकता है। इसका क्या आप यकीन करेंगे दोस्तों मुझ पर अगर मैं आपसे कहूं दुनिया में ऐसे पेड़ होते हैं जो चल सकते हैं। मजाक नहीं कर रहा, एक स्पेशल तरीके का पाम ट्री है जो लैटिन अमेरिका में पाया जाता है। यह हर दिन 2 से 3 सेंटीमीटर चल सकता है, यानी साल के करीब 20 मीटर चल सकता है। इसका